अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ तमाम फार्मर्स खैरियत से होंगे। ये माशाल्लाह से बोवंस ब्राउन का 3 माह का बर्ड हमारे पास अवेलेबल है। बोवंस ब्राउन जो कि अमेरिकन ब्रीड है और ब्राउन अंडे में दुनिया की सबसे ज़्यादा अंडे देने वाली नस्ल है। 96% तक अंडा देने की सलाहियत रखती है। इसका ये 3 माह का बर्ड हमारे पास अवेलेबल है, जो कि मज़ीद अगले माह यानी कि दिसंबर के एंड तक अंडा भी स्टार्ट कर देगा। मुकम्मल हेल्दी और वैक्सीनेटेड बर्ड है। 900 रुपये प्राइस है पर बर्ड की। हमारे फार्म की लोकेशन टेक्सला नियर ब्राह्मा इंटरचेंज है। इसके अलावा कार्गो सर्विस ऑल ओवर पाकिस्तान अवेलेबल है। 3 माह का बर्ड बोवंस ब्राउन का, जो कि अगले माह में अंडा स्टार्ट कर देगा दिसंबर के एंड तक इंशाल्लाह, और मुकम्मल हेल्दी और वैक्सीनेटेड बर्ड। मज़ीद मालूमात के लिए स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर है, रब्ता करके अपना आर्डर बुक करवा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।